हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सभी? आई होप सभी भले चंगे होंगे। दोस्तों, एक बार फिर से मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ इंग्लिश टाइपिंग का लेसन नंबर 5। अरे हाँ दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि राजस्थान हाई कोर्ट ने एलडीसी की पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली है, जिसमें रिटन एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद में टाइपिंग एग्ज़ाम होगा। और इसलिए ही आपको ज़रूरी है कि आप टाइपिंग सीखें और धमाल मचा दें टाइपिंग टेस्ट में। तो दोस्तों, मैं इस चैनल पर आपको टाइपिंग स्किल्स सिखा रहा हूँ। साथ ही आपको आगे बताऊंगा कि एलडीसी के एग्ज़ाम में आपसे किस तरह टाइपिंग करवाई जाएगी, और टाइपिंग सीखने के बाद जब एग्ज़ाम हो जाएगा तो मैं आपको एक वीडियो एलडीसी भर्ती में होने वाली एफिशिएंसी टेस्ट के लिए भी डालूंगा, जो कि 50 मार्क्स के लिए होता है, जिसमें आपको 50 में से 50 मार्क्स ही लाने हैं। तो दोस्तों, अभी भी टाइम है, टाइपिंग सीख लो। और सीखने के लिए जल्दी से मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड वीडियो को दोस्तों में शेयर करो, जिससे बेचारे दोस्तों का भी भला हो सके यार। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, जो होगा लेसन नंबर 5। इस वीडियो को देखने से पहले आप मेरे पिछले 4 वीडियोस को भी अच्छे से देख लें और बताएं गए ट्रिक्स से आज तक की स्टेज क्लियर कर लें, तभी आपको आज की वीडियो समझ आएगी। तो देखिए दोस्तों, पिछली 4 वीडियोस में मैंने 4 लेसन्स बता दिए थे, जिसमें आपके सारे अल्फ़ाबेट्स क्लियर हो चुके थे। एंड मैंने आपको ASDFG स्पेस कॉलन LKJH यानी कि लेसन नंबर 1 के बेसिस पर बनने वाले वर्ड्स को भी टाइप करना बताया था लेसन नंबर 4 में। तो आज मैं आपको बताऊंगा लेसन नंबर 2, मतलब QWERT स्पेस POIUY, एंड लेसन नंबर 3 ZXCVB स्पेस फुल स्टॉप कॉमा MN के बेसिस पर बनाए हुए वर्ड्स को टाइप करना। इसके बाद आप बिना देखे टाइप करना सीख जाएंगे। दोस्तों, मैं आपको वीडियो की स्टार्टिंग में एक पेज दिया है, मैंने आपकी वीडियो की स्टार्टिंग में एक पेज दिया हुआ है, उसका एक प्रिंट निकलवा लीजिए और आपके सामने रख कर उसको टाइप कीजिए जैसा मैं बताता हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैंने आपको दिया है एक पेज जिस पे लिखा हुआ है लेसन नंबर 5। जब वीडियो स्टार्ट हुई है उसके शुरुआत में ही डला हुआ है, आप उसका प्रिंट ज़रूर निकलवा लीजिएगा, क्योंकि आप प्रिंट निकलवाएंगे तो सामने रख के उसी ही पेज को देख के आपको ये टाइप करना है। दोस्तों, 4th लेसन तक मैंने आपको बता दिया था, जिसमें ASDFG एंड कॉलन LKJH इसके बेसिस पे बने हुए वर्ड्स को टाइप करना था। तो दोस्तों, अगर आपने उसको ढंग से कर लिया है तो मेरे ख्याल से तो ये वाली जो रो है ये आपको अच्छी तरीके से बिना देखे आ चुकी होगी। उससे पहले के लेसन्स में मैंने ये बताया था और ये बताया था, लेकिन सिंगल सिंगल अल्फ़ाबेट्स टाइप करना बताया था। आज मैं बताऊंगा आपको इसको इसको और इसको एक साथ टाइप करना। ठीक है दोस्तों, इसमें वर्ड्स मैंने बनाए हुए हैं जो मैंने आपको पहले पेज पे, मतलब वीडियो के स्टार्टिंग में जो एक पेज दिया है उस पर देखिए आप, मैंने वर्ड्स बना रखे हैं जिसमें तीनों रोज़ के वर्ड्स आ रहे हैं, मतलब 26 अल्फ़ाबेट्स के सारे वर्ड्स आ रहे हैं। ठीक है दोस्तों, उससे क्या होगा कि आपको आंख बंद करके आप ये लिख पाएंगे कि हाँ ये यहाँ है, ये यहाँ है, आप वर्ड्स को बनाना सीख जाएंगे। तो दोस्तों देखो, उस पेज को सामने रख लीजिए अगर आपने प्रिंट निकलवा लिया है तो, अदरवाइज़ आप अपने पीसी पे उसको खोल सकते हैं पेज को, और उसको देख के आप उसके जस्ट नीचे उसको वर्ड फॉर्मेट में खोल लीजिए, उसके जस्ट नीचे आप टाइप कीजिए। देखो, लेसन में लिखा हुआ है ऊपर लेसन नंबर 5, उसके जस्ट नीचे लिखा हुआ है प्रैक्टिस फॉर 2 डेज़, मतलब ये 2 दिन लगातार इसकी प्रैक्टिस करनी है आपको, डेली 1 आवर। ठीक है दोस्तों, उसमें पहला लिखा है आपको, एक पहला कॉलम दिया है मैंने आपको जिसका नंबर 1 डाला है, उसमें देखिए लिखा है यू, मतलब आपको उंगली यहाँ रखनी है और टाइप करना है YOU। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में जब ये यू आपको अच्छी तरीके से आ जाएगा ना, मतलब आप ये समझ लीजिए कि हर वर्ड को 5 मिनट्स आपको टाइप करना है। और 5 मिनट्स में आप कितने लिख पाते हो वो आपकी एबिलिटी के ऊपर डिपेंड करता है। दोस्तों, पहला वर्ड है YOU। YOU लिखने के बाद में आप जब 5 मिनट टाइप कर लें तो वर लिखा हुआ है WERE, तो आप करें WERE। ठीक है, फिर लिखा हुआ है IT, फिर लिखा है टॉय TOY, टॉय, फिर लिखा है QWE। तो ये वाली जो रो है ना दोस्तों, जो पेज पे देखो आपने, मैंने एक रो दे रखी है यू वर इट टॉय क्यू। ठीक है, ये वाली सिर्फ इस रो के वर्ड्स हैं।
ठीक है, पहले मैंने इस रो के वर्ड्स दिए थे, फिर इस रो के वर्ड्स मैंने आज दे रहा हूँ, ठीक है। वो 2 लाइन है, यू वर इट टॉय क्यूई, ठीक है। इन 2 लाइनों को आपको 5-5 मिनट हर वर्ड को टाइप करना है, और ये 2 लाइन आपको पूरी तरीके से कंठस्थ कर लेनी है। आपकी उंगलियों में ऐसी बैठ जानी चाहिए कि आप बिना देखे इनको टाइप कर सकें, ठीक है दोस्तों। याद रखना, उंगली हमेशा यहीं रहेगी, ये दोनों हाथ यहीं रहेंगे, ठीक है दोस्तों। अब देखो, मैं आज थोड़ा सा वीडियो को जूम करके इसलिए किया है कि मैंने देखा है कि थोड़ा जो मेरी पिछली वीडियोस हैं उसमें थोड़े ये अल्फ़ाबेट्स दिख नहीं रहे हैं साफ़। इतना भी नहीं है कि हाँ दिख रहे हैं, लेकिन मतलब इतने क्लियर नहीं दिख रहे जितने आज दिख रहे हैं दोस्तों। तो देखो दोस्तों, आज आपको बिल्कुल साफ दिख रहे होंगे। इसमें जब ये ऊपर की 2 लाइन हो जाएं, यू वर इट टॉय क्यू वाली, तो उसके जस्ट नीचे देखो एक और पैरा है जिसमें लिखा है टॉप। तो TOP टॉप, टाई TIE टाई, YUP यप, WEV एंड QWE वो भी इसी रो की है। तो मैंने अलग अलग तरीके से वर्ड्स दिए हुए हैं, कुछ 10 वर्ड्स हैं आपके लिए ये। तो 10 वर्ड्स में आई थिंक आप ये वाली लाइन आपको अच्छी तरीके से याद हो जाएगी, मतलब प्रैक्टिस हो जाएगी। तो ये वाली और ये वाली रो आपको बहुत अच्छी तरीके से हो जाएगी, लेकिन याद रखना 1 घंटे तक ये करना ही है, ठीक है दोस्तों। उसके जस्ट बाद में नीचे जब आते हैं, आप देखो नीचे आने के बाद में एक 3rd रो है जिसमें लिखा है वैन, VAN, ठीक है। तो इसमें मैंने क्या किया है कि ये वाली रो और ये वाली रो, इन दोनों को मिक्स किया है मैंने, इसको और इसको, ठीक है। पहले मैंने किया था सिर्फ ये, फिर ये सिखाई थी, फिर ये सिखाया था। उसके बाद में लेसन नंबर 4 आ गया, क्योंकि फर्स्ट लेसन में ये था, सेकंड लेसन में ये था, थर्ड लेसन में ये था। अब लेसन नंबर 4 जो था उसमें मैंने आपको AHDFG कोलन LKJH इसके वर्ड्स सिखा दिए थे। आज मैं आपको सिखा रहा हूँ इसके वर्ड्स, ठीक है, और साथ में इसके वर्ड्स, ठीक है दोस्तों। उसके बाद में इसके वर्ड्स, साथ में इसके वर्ड्स, और साथ में इसके और इसके वर्ड्स। तो मतलब कैसे हो जाएगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक है, फिर 4th, फिर 5th 6th, मतलब ये साथ में, फिर उसके बाद में ये साथ में, फिर उसके बाद में 1 2 और 3, ये तीनों साथ में। इसके वर्ड्स जब आप कर लेंगे ना, तो दोस्तों मैं गारंटी ले रहा हूँ आप आराम से बहुत ही अच्छी तरीके से टाइप कर सकते हो। और गारंटी ये भी ले रहा हूँ दोस्तों, जो LDC राजस्थान हाई कोर्ट LDC की जो टाइपिंग आएगी ना, उस एग्ज़ाम में आप इतना कर लेंगे, क्योंकि उसमें जनरल में 22.5 नंबर चाहिए आपको, एक में इंग्लिश में, फिर हिंदी की आएगी, हिंदी की टाइपिंग भी मैं आपको बताऊँगा, ठीक है दोस्तों। तो देखो, आप ने लिख लिया, आप सामने देखिए उस पेपर पे लिखा है वैन, VAN स्पेस, फिर CAN, उंगलियां यहीं रहेंगी। तो दोस्तों इसी तरीके से आपको फिर नीचे देखो जो सेकंड रो आ जाती है, सेकंड जो मैंने लिख रखा है पेज पे, देखिए मैंने बीच में 2 लिख रखा है सेकंड नंबर। इसके जो पैराज हैं इसमें मैंने इसको और इसको और इसको, ये तीनों को क्या है, देखो मैं पर्टिकुलरली जब मैंने इसको और इसको आपको बताया था वर्ड्स बना के, इसके वर्ड्स में नहीं बना सकता हूँ, क्यों, क्योंकि ये सारे के सारे ऐसे अल्फ़ाबेट्स हैं जिनका एक वर्ड अलग से नहीं बन सकता है, ठीक है। तो मैंने इसलिए इनमें से मिक्स करके और इसको भी ऐड करते हुए वर्ड्स बनाए। तो दोस्तों आज आप इन सबको, जो पेपर में दिए हुए वर्ड्स हैं, इन सबको टाइप कीजिए, क्योंकि आपको मेरे पहले लेसन्स के हिसाब से ये पता लग गया होगा कि अल्फ़ाबेट्स कहाँ क्या हैं, कौन कौन से अल्फ़ाबेट्स कहाँ कहाँ हैं, कौन सी उंगलियाँ इन अल्फ़ाबेट्स को यूज़ करती हैं, ठीक है। तो स्लो स्पीड बनाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है दोस्तों, स्पीड बनती रहेगी। मैंने फर्स्ट वीडियो में बोला था कि जल्दी का काम होता है शैतान का, अपने को शैतान नहीं बनना है दोस्तों, इंसान ही रहना है यार। आप तो आराम से करो, क्योंकि अभी बहुत टाइम है। देखो 10 वीडियोस में आप आराम से सीख जाओगे टाइपिंग को, बस उसके बाद आपके ऊपर डिपेंड रहेगा कि आप किस तरीके से अपनी स्पीड को बढ़ाते हैं। आज सिर्फ मैं ये बता रहा हूँ आपको कि ये वर्ड्स को जो मैंने आपको सामने पेपर लिखा है, बस इनको टाइप कीजिए, क्योंकि आपको ये पता लग गया कि अल्फ़ाबेट्स कहाँ हैं। क्योंकि अब मैं इस वीडियो में ये नहीं बता सकता हूँ आपको कि भाई अब इसको दबाओ, अब V को दबाओ, फिर A को दबाओ, फिर N को वैन लिखो। ये तो अब आप ही को करना होगा, क्योंकि आपने मेरी 4 वीडियोज़ ऊपर देख रखी हैं और उनके हिसाब से आपको ये वर्ड्स टाइप करने हैं।
तो मेरी 5th वीडियो में बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि आप इन वर्ड्स को आज टाइप कीजिए। नेक्स्ट में मैं धीरे धीरे आपको स्पीड बढ़ाना सिखाऊंगा। जो आगे की जो वीडियोज़ है ना मेरी 6, 7, 8, 9, 10, उसमें मैं आपको ऐसी ट्रिक्स बताऊँगा कि आपको आपकी स्पीड बढ़ने लग जाएगी दोस्तों। मैं अलग अलग सॉफ्टवेयर्स बताऊंगा आपको कि आप इन सॉफ्टवेयर्स पे कीजिए। गूगल में मैं ऑनलाइन फ्री वाली टाइपिंग टेस्ट का बता दूंगा। मैं ऐसे गेम्स बताऊंगा आपको जहां पर आप आराम से टाइपिंग बहुत अच्छी तरीके से स्पीड को गेन कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप बस मेरे बताए गए ट्रिक्स को फॉलो कीजिए और ये जो पेपर रखा है सामने, बस इसी को देख के आपको ये करना है टाइप। ठीक है दोस्तों, बहुत स्लो करिएगा। चाहे आपको 2 घंटे लग जाएं, चाहे एक शब्द लिखने में 5 मिनट लग जाएं, आप करो। कोई जल्दीबाजी नहीं है, कहीं जाना नहीं है। ऐसा तो है नहीं कि हमें नरेंद्र मोदी जी के पास में बैठ के कोई मीटिंग वीटिंग करनी है। अपने को आराम से करना है यार। आप सीखिए आराम से, पहले सीख लीजिए, उसके बाद में स्पीड बढ़ाएंगे आपकी। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें एंड शेयर करें और प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए मेरे चैनल को। ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगी आगे जाके। ठीक है दोस्तों, थैंक यू एंड बेस्ट ऑफ लक।